है। इनको भूख लगी है बहुत ज़्यादा, इस वजह से जो एक दूसरे को मार रही हैं कि मैं ज़्यादा खा लूँ, मैं ज़्यादा खा लूँ। भूखी हैं कल की। है कल जब जुम्मा था तो जुम्मे से जब पहले से बारिश शुरू हुई, हमने जुम्मा पढ़ लिया, फिर मस्जिद में बैठे रहे, फिर कहीं जाकर बहुत देर बाद बारिश रुकी और फिर हम आए घर। तो फिर जब वो हल्की हल्की शाम तक होती रही, थोड़ी देर रुकी और रात सारी जब वो फिर हल्की हल्की होती रही। सुबह जब अजानों का टाइम हुआ तो फिर एक दफ़ा जो वो ज़्यादा तेज़ आ गई। अब मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अल्लाह हाफ़िज़ दोस्तों, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें।